आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं जगतार सिंह पुरी। एक बात जो मैं करनी चाह रहा हूँ, आज 5 अप्रैल 2020 है और ये जो लोग गरीब लोग या जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिनको खाना वगैरह संस्थाएं दे रही हैं, इनको एक चीज़ समझ आ जानी चाहिए। कोई भी संस्था है, धार्मिक संस्था है, कोई भी संस्था है जो लंगर चलाती है, राशन पका हुआ देती है, वो कभी भी ये नहीं चाहेगी कि हमारी बेइज्जती हो। वो अच्छा बढ़िया से बढ़िया राशन पका करके आपको देंगी। लेकिन अगर ये खाने वाले ये चाहें कि हमें घर की तरह से मुर्गा, मीट और बकरा मिले और अंडे मिले और फ्राई किया हुआ सब कुछ मिले, वो तो होता नहीं। क्योंकि जब अपने घर में आप मर्जी के मालिक होते हैं, जैसे मर्जी जो मर्जी सब्जी बनाएं, जो मर्जी करें, जो मर्जी करें। लेकिन जब समाज के सेवा की बात आ जाती है, कोई भी संस्था है वो अपनी तरफ से पूरा जोर लगाती है कि हमारी सेवा सफल हो, हमारी सेवा लगे। लेकिन फिर भी अगर एक दो आदमी बीच में से ये उठ के कहते, जैसे मैं पीछे एक वीडियो देख चुका हूँ, उनके घर में मीट पक रहा है और लोग बोल रहे हैं कि हम तो रोज़ अंडा खाने वाले थे, गरीब आदमी हैं, झोंपड़ी निवासी हैं वो, हम तो रोज़ मीट खाते थे, हम तो रोज़ बकरा खाते थे, हम तो रोज़ अंडे खाते थे। अब ये बताइए कि आपको रोज़ ये संस्थाएं जो हैं, ये सेवा करने वाली या लंगर चलाने वाले जो धार्मिक स्थान हैं, वो आपको रोज़ आपको मीट कहाँ से देंगे? वो अंडा क्यों देंगे? वो आपको वो आप शादी में थोड़ा आए हुए हैं। ठीक है, वो सेवा कर रहे हैं, गरीब आदमियों का कर रहे हैं। आप ठीक है, आप रोज़ मुर्गा मीट खाते हैं तो खाते रहिए, आप खाते ना लीजिए। आप फिर बोलते हैं हम तो लंगर का जो मिलता है हमें कच्चा मिलता है, हमें दाल कच्ची मिलती है, हम तो गाय का पालते हैं। भाई किसी पे एहसान करते हैं आप? एक तो आपकी सेवा कर रही है समाज संस्थाएं, सामाजिक संस्थाएं और धार्मिक संस्थाएं आपकी सेवा कर रही हैं। अपने वो बीमारी के डर से भी नहीं डरती, वो फिर भी आपकी सेवा में हाजिर रहती हैं। वो आपको सब कुछ दे रही हैं और आप उल्टा उन पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि हमें कच्ची मिलती है, हमें कच्ची रोटी मिलती है, हमें यह मिलती है, हम बीमार हो गए, हमारे बच्चे ये हो गए। कमाल की बात होगी। ये जो बातें हैं ये घरों में चलती हैं। जब सामाजिक तौर पे कोई मुसीबत आ जाती है, जब सामाजिक तौर पे कोई संस्थाएं सेवा करती हैं आपकी, उसमें नुक्ताचीनी नहीं होती। क्योंकि हर एक जो सेवा करने वाली संस्था है वो अपनी तरफ से पूरा जोर लगाती है। ठीक है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो, जैसे मैंने देखा, एक केला पकड़ा किसी गरीब को और उसकी वीडियो वायरल कर दी। एक केला पकड़ाया या कुछ किलो दाल पकड़ाई, उसकी फ़ोटो खींच कर डाल दी, वो तो है गलत बिल्कुल। और जो संस्थाएं सेवा कर रही हैं वो तो चुपके से कर रही हैं, उनको तो वायरल करने का मतलब ही नहीं। उनको तो दिल में सेटिस्फेक्शन है कि हम सेवा कर रहे हैं। चाहे वो गुरुद्वारे हैं, मंदिर हैं, मस्जिदें हैं, कोई धार्मिक स्थान है, कोई धार्मिक संस्थाएं हैं, कोई और सामाजिक संस्थाएं हैं, वो सेवा कर रही है। उनको तो ज़रूरत ही नहीं है इतना करने की कि हम वीडियो डालें, हम फोटो किसी गरीब का डालें। उनको तो ज़रूरत नहीं, वो तो अपना सेवा कर रही है। मैं भी देख रहा हूँ, हमारे आसपास में भी सेवा हो रही है, कभी मतलब ही नहीं। और अगर एक गरीब आदमी उठ के उसको, मैं तो ये सोचता हूँ कि उस आदमी जिसने ये वीडियो बनवाई है, जिसने ये किया है कि दाल कच्ची है, लंगर की ये है वो है, हो सकता है किसी ने उसको 500, 700 है, 1000 रुपया दिलवा के भी। राजनीति होती है कई बार को, उस संस्था का नाम ना हो जाए, उसका ना हो जाए, उसने बकवास मार दिया कि मैं तो रोज़ अंडा मीट खाता हूँ, मैं तो रोज़ वो खाता हूँ। अगर आप रोज़ अंडा मीट खाते हैं तो फिर मुसीबत में तो भाई आपको करना पड़ेगा, आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। मेरे साथ भी कई बार ऐसे हादसे हुए कि मैंने 2-2 दिन की सफ़र में, जब मुझे कुछ नहीं मिला, 2 दिन की रोटी, और जहाँ कोई आबादी ही नहीं थी, मैं ऐसी जगह में भी चला गया और 2 दिन की रोटी जो सूखी थी वो पानी के साथ भिगो करके मैंने अपना टाइम निकाला एक दिन का। तो ऐसी ऐसी भी मुसीबतें पड़ जाती हैं आपको। तो आप नखरे करते हैं, नखरा तो घर में चलता है, जो सामाजिक जो बातें होती हैं इसमें नखरा नहीं चलता। तो मैं अनुरोध करता हूँ सभी से कि आप ऐसी वीडियो डाल करके, ऐसी बना करके, ऐसा बकवास मार करके कि लंगरों में और संस्थाएं जो करती हैं कच्चा देती हैं, हमें ये देती हैं, ऐसा बकवास मत कीजिए। आप अपने खाना खाइए, नहीं तो उनको इनकार कर दिए कि हम नहीं ले रहे, हम दूसरे, आप दूसरे को दे दो किसी को। आप में इतनी ताकत है तो फिर आप क्यों हाथ पसारते हैं हम जाके? अपना गुजारा कीजिए आप ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।